वेलकम टू एकेसी टेक मल्टीवर्स चैनल में आप लोगों का स्वागत है फ्रेंड्स। इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कैसे ये वायरलेस माउस का जो बटन है, व्हील बटन, वो ख़राब हो गया। उसको मैं कैसे रिप्लेस करूँगा वो मैं दिखाने वाला हूँ वीडियो में। चलिए देखते हैं कैसे किया जाता है ये वायरलेस माउस को ठीक। देखिए ये देखिए, ये स्क्रू को खोल कर मैं निकालूंगा तो कवर। देखिए ये स्क्रू है, वायरलेस माउस का कवर निकालूंगा। ये देखिए ऐसा दिखता है। अब मैं निकालने वाला हूँ स्क्रू। देखिए मैं बैटरी निकाल लेता हूँ। स्क्रू ड्राइवर से मैं इसका स्क्रू निकालूंगा। ये देखिए स्क्रू निकालूंगा, स्क्रू ड्राइवर से निकाल रहा हूँ। तो निकल गया। तो मैं इसका कवर निकाल रहा हूँ। देखिए ये वायरलेस माउस का कवर मैं निकाल रहा हूँ। तो मैं यहाँ रख देता हूँ। देखिए वायरलेस माउस का इंटरनल पार्ट्स दिख रहा है। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए ये स्क्रॉल व्हील टूट गया। ये देखिए अंदर से टूट गया और इसका जो पार्ट है वो यहाँ चिपका हुआ है, ये टूट गया स्क्रॉल व्हील। ये देखिए ये वाला स्क्रॉल व्हील टूट गया। ये देखिए यहाँ इसका पार्ट अटक गया है स्क्रॉल व्हील का। ये देखिए वाला पेंसिल, इससे मैं निकालूंगा और टूटा हुआ पार्ट स्क्रू व्हील का जो इसमें घुसा हुआ है। ये सेंसर का अंदर में, देखिए मैं निकाल लूँ। और ये अच्छा वाला माउस का स्क्रू व्हील है, इसको इससे मैं रिप्लेस करूंगा ये डैमेज स्क्रू व्हील को। ये देखिए डैमेज स्क्रू व्हील और ये वाला अच्छा वाला स्क्रू व्हील। तो डैमेज स्क्रू व्हील, ये अच्छा वाला, ये तो मैं रिप्लेस कर इधर में लगाऊंगा। ये डैमेज स्क्रू व्हील को रख लूंगा, ये अच्छा वाला लगाऊंगा इधर। तो मैं रख दे रहा हूँ। प्लीज लाइक सब्सक्राइब किए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए। इधर मैं लगाऊंगा स्क्रू व्हील। ये दूसरा माउस का स्क्रू व्हील है, वायरलेस माउस का, यहाँ लगा देना। देखिए मैं ये फिट कर दिया हूँ, फिक्स कर दूंगा। ये देखिए स्क्रॉल नहीं हो रहा, घूम रहा है। देखो
देखिए मैं घुमा रहा हूँ, ये देखिए दोस्तों घुमा रहा हूँ, तो घूम रहा, सेंसर भी घूम रहा साथ में, ये देखिए। तो मैं ये फिक्स कर दिया हूँ, लगा दिया हूँ। अब मैं इसका कवर लगाने जा रहा हूँ, ये वायरलेस माउस का फिर से रीअसेंबल कर रहा हूँ। ये वायरलेस माउस का कवर लगा दिया हूँ। ये स्क्रू को मैं यहाँ लगा रहा हूँ और स्क्रू ड्राइवर से इसको टाइट करूँगा ताकि असेंबल हो जाए। देखिए मैं स्क्रू को लगा दे रहा हूँ थोड़ा वैसे। फिक्स कर दे रहा हूँ, तो ये लग गया और इन्होंने कलर कवर देखिए फिक्स हो गया, असेंबल हो गया। देखिए नहीं निकल रहा कवर है, देखिए नहीं निकल, देखिए कवर नहीं निकल रहा, मेरा स्क्रू ठीक से लग गया। अब मैं इसका अंदर बैटरी लगाऊंगा, दोनों बैटरी, और देखूंगा कि ये स्क्रॉलिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा, ठीक हो गया कि नहीं ये वाला स्मार्ट का। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए। देखिए मैं फिट कर दिया हूँ बैटरी भी। अब मैं इसको टेस्टिंग करूँगा कंप्यूटर में कि इसका स्क्रॉलिंग ठीक हो कि नहीं। वायरलेस माउस का रिप्लेस करके जो स्क्रॉल व्हील टूट गया था उसको मतलब अच्छा वाला स्क्रॉल व्हील से रिप्लेस करके जो मैं किया हूँ इसमें लगाया हूँ, ठीक है कि नहीं। ये देखिए कंप्यूटर का स्क्रीन, इसमें मैं देखूंगा कि स्क्रॉलिंग हो रहा है कि नहीं। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए। थैंक्स। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए। थैंक्स। तो मतलब कि ये फिक्स हो गया, ये वायरलेस माउस को मैं फिर से ठीक कर दिया, रिपेयर कर दिया। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए। थैंक्स। देखिए स्क्रॉलिंग हो रहा है, प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए।
अभी मैं एक तो फाइल खोलूंगा और देख रहा हूँ कि स्क्रॉलिंग हो रही है। तो देखिए ये मैंने विंडोज एक्सप्लोर खोला है। ड्राइव में डबल क्लिक किया और देखिए स्क्रॉलिंग हो रहा है। ओके ऊपर नीचे जा रहा है केवल हुआ देखो मेरा स्क्रॉलिंग। ओके फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और पूरा वीडियो एंड तक देखिए।